तो ये पकड़ेगा। ऐसे कर ये ट्राई करो यार, इस पे करके पकड़ लेना, ऐसे ऐसे कर दिया। आपका वाला का है, आपका वाला लगाओ, इसमें लगाओ। लाइव ऑलरेडी नहीं, इसको तू पकड़ लेना ना। हिलता रहेगा ना। अरे इसमें देखो सही लगेगा शायद, यार मेरी बात मानो, इसे कवर निकाल दो, निकाल दो कवर, ये ऐसे लगेगा उसमें सही है। हाय, हेलो एवरीवन, हाय शिव जय, हाय सोहेल, हाय पूर्णिमा, स्मिता, थैंक यू शेफ, थैंक यू सो मच फॉर योर विशेज, हाय रश्मि, थैंक यू। सो बिफोर स्टार्टिंग द सेशन वी विल वेट फॉर सम मोर व्यूअर्स टू जॉइन इन एंड वी विल बी डूइंग अ वेरी इंटरेस्टिंग रेसिपी टुडे। Just go on official Facebook page of Amul and invite some more viewers. Let's wait for some more viewers to join in. Hi Meera, hi Sushma, Vicky, hi, a big hi to you. Hi Nivedita, I hope everybody today will enjoy the session with me. So this is my first session with Amul Live and we'll wait for another 10 minutes, 5 minutes before we start with the sessions, right? Hi Manjushi, very good morning to you. Ajay, she is writing from London. Hey, how are you? I hope everything is going good in London. Chef Manoj Pawar is joining. Hi Chef Manoj. Hi Jignasha. The name of the recipe, right? So today we will be making cinnamon and caramelized banana baked yogurt. Hi Sushma, thank you so much for your wishes. So Manjushi, we are going to cook today cinnamon and caramelized banana baked yogurt, and we'll be doing a very interesting plating of it. And it is a very simple recipe with very common ingredients which you can find in your pantry already, or if not, you can find it nearby in your stores. We'll be using mostly 3 to 4 ingredients in our recipe. Chef Jay is asking, so I'll repeat again. We are making cinnamon and caramelized banana baked yogurt. So I have my colleague here, Chef Vijay. So I'm going to hand over the phone to Chef Vijay so that he can you know, have a better look and help you guys to look in the recipe from a nini. So are we ready to roll? Yes. Okay. So we will be doing a very interesting. Say about you, Jingasa. Sorry? Say about you. Ah, you want to know about myself? Hi, my name is Chef Ayusha. I teach bakery and pastry with Cook and Bake Academy in Pashchim Vihar, New Delhi. And today we are doing 168th day of Amul live recipe videos. So I would like to thank this platform of Amul for bringing me and helping me connect with all of you out there and helping me to share my recipes and sharing my experiences and knowledges and helping you create an awesome dessert in your own kitchen. So this recipe which I'll be sharing is 1305th recipe which Amul will be doing. So which is, I think, is great. And what say, shall we begin with our recipe? So before starting, I'll just give you a brief idea of baked yogurt. Baked yogurt is basically served in breakfast. But today what we are going to do is we are going to do a little variation with plated dessert format. So before starting, what components we need? We need to caramelize our banana, which we have in sugar. Then we will be making the batter for baked yogurt. We will be baking it in a bain marie. And let's begin.
सो द फर्स्ट थिंग फर्स्ट वी नीड आई बी डूइंग इट ऑन इंडक्शन बट यू कैन डू इट इन योर गैस रेंज इज वेल आई थिंक दिस इज ऑन हाई बटर भी So we're just taking 2 spoons of sugar and the flame or the heat I'm keeping here is normal. I'm heating it at 800 so far. I think that should be good. And I'll take just this much of butter to help it caramelize well. And to give that buttery and smoothness to the dessert. So while this heats up and while this melts, what I'm going to do is I'm going to mash one banana. So I'm just going to roughly smash it while keeping an eye on whatever we are cooking here. And we just have to caramelize this just until light golden brown color, and then we will cook the banana with it. So while this happens, I'm going to mash it some more. We don't need it to be very fine paste. We need to keep it rustic so that you get the texture and you get the chunks of bananas in your baked yogurt. You can do it with the help of a fork, or you can use potato smasher as well. I think this looks fine to me. And here our butter started getting bubbly and the sugar is also melting in well. So again, I'll repeat the recipe here I'm using is, I'm taking 2 tablespoons of sugar and about a teaspoon of butter. I'm just cooking it on medium to low flame just until golden brown color, and then I'll be adding 1 number of mashed banana in it. So our butter is already melted in, as you can see, and just need to keep it stirring until it turns golden brown. So I think this texture of banana is fine. It has some chunks yet, but it's still creamy and it is smooth. So once we get our color, we'll just add the bananas into it. And if you can see here, if you see, the sugar has already started to caramelize and there is little colors on the edges. So that's why I'm mixing it in. Ringu Shinga is asking, powder sugar? Here I'm using caster sugar or breakfast sugar. But you can do it with powder sugar as well if you don't have powder sugar accessible to you. So Geeta, what you can Geeta do, Gupta is asking, Hindi mein bolo. जी बिल्कुल, मैं हिंदी में एक बार रिपीट कर देती हूँ. अभी तक हमने क्या किया है, हमने बटर और शुगर को एक साथ ही कैरामलाइज किया बस हल्का कलर आने तक के लिए, और उसमें हमने 1 नंबर मैश बनाना ऐड कर दिया. दैट्स इट, वेरी सिंपल रेसिपी. राधा त्रिपाठी, बूरा ले सकते हैं? बूरा आप ले सकते हैं. अगर आपको पाउडर शुगर या फिर कैस्टर शुगर नहीं मिल रहा है, तो व्हाट यू कैन डू इज आप नॉर्मल घर वाला चीनी ले और उसको ब्लेंडर में थोड़ा सा पीस लें, ताकि जो बड़े ग्रेन्स हैं वो थोड़े से छोटे हो जाएं, विच विल हेल्प अस, जो हमारी मदद करेगा कि हमारा जो कुकिंग प्रोसेस है वो इक्वल इवनली हो सके. जागृति ठाकर, प्लीज हिंदी. ओके, तो अभी तक हमने जो भी करा है, आई रिपीट इट इन हिंदी. मैं उसको दोबारा हिंदी में बोल देती हूँ.
शेरबानू शेरबानू आबी व्हाट आर यू मेकिंग आई जॉइन लेट योर रेसिपी ओके वंस अगेन प्लीज व्हाट्स योर नेम शेबरानू अबू हाय शेबरानू टुडे वी आर मेकिंग हम आज बना रहे हैं सिनेमन एंड कैरमलाइज्ड बनाना बेक योगर्ट और यूजली जो बेक योगर्ट्स होती हैं वो रेमिकिन मोल्ड्स में या फिर सिरेमिक मोल्ड्स में बेक होती हैं लेकिन आज हम उसको सिलिकॉन मोल्ड में बेक करके डीमोल्ड करेंगे और उसके बाद एक अच्छी सी सुंदर सी प्लेटिंग करेंगे तो जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो हमारा बनाना का कलर अब थोड़ा थोड़ा और ज़्यादा कैरमलाइज होके आ रहा है एंड इसको मुश्किल से 1-1.5 मिनट और पकाएंगे एंड देन इसको फ्लेम से हटा दें प्लीज रिपीट अगेन रेसिपी नेम इज सिनेमन एंड कैरमलाइज्ड बनाना बेक योगर्ट तो हम जैसे ही इसको पका लेंगे अब इसके बाद हम थोड़ा सा ऐड करेंगे इसमें सिनेमन पाउडर यामिनी अनिल कैन वी यूज कैन शुगर फॉर हेल्थियर यू कैन यूज केन शुगर यामिनी यू कैन डेफिनेटली यूज केन शुगर बट वाइल कैरामलाइजिंग जब भी आप उसको कैरामलाइज करोगे आपको थोड़ा सा टेम्परेचर का ध्यान रखना होगा और उससे बड़ी चीज आपको थोड़ा सा कलर का ध्यान रखना होगा बिकॉज ओके सो दिस इज डन हियर इसको मैं करती हूँ यहाँ से ऑफ आई जस्ट रिमूव इट फ्रॉम द फ्लेम एंड आई विल एड Maybe 1/4 of cinnamon. That's it. Manju Shri, what about palm sugar? Palm sugars can also be used. Even jaggery can be used. बस आपको थोड़ा सा caramel color का ध्यान रखना है because palm sugar, jaggeries are already darkish in color when we compare it. जब हम उसको normal green sugar से compare करते हैं तो in that case colorization होने का जल्दी चांसेस होता है सो जस्ट टू टेक केयर ऑफ दैट अदरवाइज इट इज वेरी गुड इसको मैं यहाँ से चेंज करके आई जस्ट चेंज इट इनटू अनदर बोल और इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने छोड़ देते हैं आई वुड नीड अब इसका सो आई वॉश माई ओन यूटेंसिल्स माई सेल्फ एंड दिस इज वॉट आई प्रेफर कीप योर टेबल ऑर्गेनाइज एंड दिस इज हाउ आई लाइक थिंग्स सो दिस इज बिन डन नेक्स्ट थिंग वी आर गोइंग टू डू इज वी आर गोइंग टू द बेस गोइंग टू मेक द बेस फॉर बेक योगर्ट सो उसके लिए हमें चाहिए होगा एक बोल विजय कैन यू पास मी अ बिगर बोल फ्रॉम दैट साइड प्लीज जस्ट पास मी द वन फ्रॉम देयर या दैट शुड बी या दैट विल बी फाइन थैंक यू सो व्हाट वी नीड हियर व्हाट काइंड ऑफ बनाना यूज वी आर यूजिंग द कॉमनली अवेलेबल वाइट बनाना लाइक द राइट बनाना नॉट द वाइट बनाना द रॉ बनानास एंड If you want to see what kind of, this is the one I'm using here. This is aptly ripe, not overripe, and this is the one which is like loaded with flavors and yeah, that's it. So what we need here is we need 3 simple ingredients. We need condensed milk, which I'm taking here, 100 grams. So I'm using Amul ka Mithai Mate here and It's not just for baked yogurt that I use condensed milk of Amul, but there are so many recipes, so many interesting recipes, which hopefully I'll be sharing in other sessions, made with Amul's condensed milk and the product. So second ingredient while I was talking, I have added is fresh cream. So this is also 100 grams, 100 grams of condensed milk, 100 grams of fresh cream, and now I'm adding dahi, curd. So this is also 100 grams. मंजूश्री हाउ मच कंडेंस्ड मिल्क ऑल द इंग्रेडिएंट्स देयर आर बेसिकली 3 इंग्रेडिएंट्स व्हिच आर प्लेइंग अ मेजर पार्ट इन आवर रेसिपी जो आपका है कंडेंस्ड मिल्क फ्रेश क्रीम और कर्ड ये तीनों ही इंग्रेडिएंट्स हमारा इक्वल क्वांटिटी में है तो यहाँ पे मैंने 100 100 100 ग्राम्स ईच लिया है
लेकिन अगर आप ज़्यादा बनाना चाह रहे हैं, ज़्यादा लोगों के लिए बनाना चाह रहे हैं, तो आप इसको डबल कर सकते हैं, या आप इसको जितना भी रेसिपी लगाएंगे तीनों इंग्रेडिएंट्स को सिमिलर रखना है। तो आप जितना कंडेंस मिल्क लोगे, आप उतना ही फ्रेश क्रीम लोगे, आप उतना ही कर्ड भी लोगे। और इनको लेने के बाद व्हाट यू नीड टू डू इज जस्ट गिव इट अ वेरी गुड विस्क। इन सबको साथ में मिला देना है, सिंपल एंड ईजी। रिंकू सिंह मैं स्पीक लाउडली मैम। ओके, तो मैं एक बार दोबारा रिपीट कर देती हूँ। अभी तक हमने क्या करा, हमने बनाना को कैरमलाइज करा विद शुगर एंड बटर, और यहाँ पे हमने इस बोल में लिया है इक्वल क्वांटिटी, बराबर मात्रा में हमने ली है कर्ड, फ्रेश क्रीम एंड कंडेंस मिल्क, और इसको कर लिया हमने थोड़ा सा साथ में विस्क, ताकि ये स्मूथ और एक यूनिफॉर्म बैटर बन जाए। सो दिस इज डन हियर। इसमें मैं ऐड कर लेती हूँ अपना सिनेमन और बनाना का जो कैरमल मिक्सचर हमने बनाया था। ज्योति डूबे मलाई डाल सकते हैं क्या? मलाई आप डाल सकते हैं, लेकिन मलाई का जो फैट कंटेंट है दैट इज लिटिल बिट डिफरेंट फ्रॉम द वन वी आर यूजिंग हियर। सो आई विल प्रेफर कि गो फॉर अमूल्स फ्रेश क्रीम, बिकॉज दैट इज द वन वी आर यूजिंग हियर, एंड द प्रोडक्ट्स फ्रॉम फ्रेश क्रीम दैट वी आर यूजिंग फ्रॉम अमूल इज अमेजिंग। उसकी कंसिस्टेंसी एंड एवरीथिंग गोज वेरी गुड। सो अगर एंड इट इज इजीली अवेलेबल इन योर मार्केट एज वेल, तो आप जस्ट गो अहेड एंड ट्राई द दैट। आर यू यूजिंग अमूल क्रीम एंड कर्ड? वी आर यूजिंग अमूल मिठाई मेड फॉर कंडेंस मिल्क एंड कर्ड, अमूल मस्ती दही फॉर कर्ड इन दिस रेसिपी एंड अमूल फ्रेश क्रीम। रिंकू सिंह आस्किंग हंकर्ड। नहीं जी, ये नॉर्मल कर्ड है आपका, जो अमूल के कर्ड का जो पैकेट है, जस्ट हमने पैकेट को खोला था और वेट कर लिया था, तो हमने यहाँ पे तीनों इंग्रेडिएंट्स का जो वेट लिया है दैट इज अबाउट 100 100 100 ग्राम्स, एंड उन तीनों को मिला लिया है। उसमें अपना कैरमलाइज्ड बटर विद सॉरी कैरमलाइज्ड बनाना विद सिनेमन ऐड कर दी है, एंड वी विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट स्टेप ऑफ अ रेसिपी। रेशमी राठी क्वांटिटी ऑफ शुगर एंड बनाना। रेशमी राठी क्वांटिटी ऑफ शुगर एंड बनाना। रेशमी द क्वांटिटी आई एम यूजिंग फॉर शुगर इज 2 टेबल स्पून, जिसमें मैंने ऐड किया है अबाउट 1 टीस्पून ऑफ बटर, जस्ट थोड़ा सा रिचनेस या फिर बटरीनेस देने के लिए। और उनको लाइट लो फ्लेम पे मैंने इंडक्शन यूज़ किया, तो आई हैव यूज्ड 800 ऑन द टेम्परेचर, तो उस पे मैंने तब तक कुक करा है कि आपका बटर और शुगर एक साथ ही मेल्ट होके और लाइट गोल्डन कलर आ जाए। एज सून एज जैसे ही आपका कलर आ जाता है, तो उसमें मैंने मैश किया हुआ बनाना डाल दिया इन द कैरमल, और उसके बाद उसको कुक करा है सो दैट कि वो थोड़ा सा थिक भी हो जाए एंड उसका कलर थोड़ा सा डार्क हो जाए, जस्ट दैट। उसको फ्लेम से उतारने के बाद उसमें हमने सिनेमन ऐड किया है और उसको हमने अपने बेक योगर्ट के बैटर में मिला दिया है। इजी सो फार, आई बिलीव सो। सो आई एम गोइंग टू यूज ओके, सो विद द हेल्प ऑफ अ स्पून, आइडियली अगर आप इसको चाहो तो आप नॉर्मली रेमेकिन मोल्स वगैरह में भी डाल के इसको आप बेक कर सकते हो, और जिसमें आप बेक करोगे उसमें ही सर्व कर सकते हो, बेकिंग का प्रोसेस सेम ही रहेगा, उसको भी हम लोग बेन मैरी मेथड से ही बेक करेंगे। लेकिन यहाँ पे आई एम टेकिंग अ सिलिकॉन मोल्ड एंड अपोलॉजीज फॉर द मेस आई एम क्रिएटिंग हियर। वट इज द सर्विंग साइज ऑफ द क्वान्टिटी? द वन आई एम यूजिंग हियर, जो मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ, इन मोल्ड का जो सर्विंग साइज है दैट इज 60 to 65 ग्राम्स इन मोल्ड का। लेकिन अगर आपको पोर्शन साइज कंट्रोल करना है, अगर आपको छोटा बनाना है, तो आप अकॉर्डिंगली छोटे ग्लासेस या छोटा मोल्ड ले सकते हो, या फिर आपको अगर बड़ा बनाना है तो अकॉर्डिंगली आप बड़ा साइज भी ले सकते हो। डू यू हैव एनी यूट्यूब चैनल? आई डो नॉट हैव एनी यूट्यूब चैनल, बट द कॉलेज दैट आई एम वर्किंग विद अकेडमी, कुक एंड बेक अकेडमी हैज़ यूट्यूब चैनल, एंड हम लोग जितने भी रेसिपीज यहाँ पे बनाते हैं, विच एवर क्लासेज वी आर टेकिंग हैंड्स ऑन, वी ट्राई टू शेयर ऑल ऑफ देम
with the exact measurement and exact proportions on our YouTube channel. So just go to the YouTube and search for Cook and Bake Academy, and you will see so many interesting recipes with very simple ingredients, और जो कि बहुत ही आसान है. एंड द बेस्ट पार्ट आई फाइंड अबाउट दोज वीडियोज आर कि द रेसिपीज आर वेरी प्रिसाइज, सो यू डोंट हैव टू वरी अबाउट कि प्रोडक्ट का लाइक व्हाट विल बी द एंड प्रोडक्ट, विल इट बी द सेम जैसा फोटो में दिखाया है, क्या ये वैसा ही बनेगा. तो हाँ जी, बिल्कुल वैसा ही बनेगा. एंड गो हैड चेकआउट आर यूट्यूब चैनल, ऑल्सो चेकआउट आर फेसबुक पेज ऑफ कुक एंड बेक अकेडमी. वी आर ऑन इंस्टाग्राम, we share so many recipes there, so many blogs out there. And abhi mere paas jo recipe hai that would make 4 portions of each, so I guess this is done. Jaydeep is asking if there is no oven then how can we bake. If there is no oven to aap kya kar sakte ho, aap isko steam kar sakte ho. ab steam karne ke liye kya karna hai, ek bada bartan lena hai, usme thoda sa pani bharna hai aur usko boil nahi karna hai, just मेंटेन द सिमरिंग टेम्परेचर और जस्ट लिटिल लेस देन द बॉइलिंग पॉइंट, सो दैट कि सिर्फ स्टीम बन सके. उसके बीच में आप एक छोटा सा मोल्ड यूज़ कर सकते हो, या फिर द वन विच वी यूज़ इस तरह का रिंग आप बीच में सेट कर सकते हो. बीच में सेट करने के बाद उसके ऊपर आप अपना बर्तन रख सकते हो जिसमें आपका बेक योगर्ट आपने बेक करना है. We can use any other fruit, we can use any other flavors. You can serve it plain. जो सिर्फ बेक योगर्ट की रेसिपी है, which is condensed milk, fresh cream and curd. That alone is very yummy and that alone is very amazing. But अगर आपको इसके साथ flavor change करना है तो definitely go ahead with as many flavors and as many fruits you want to try with. You can experiment with the spices also. I have a little favorism for cinnamon. मुझे सिनेमन पसंद है तो आई चूज सिनेमन, बट अदरवाइज यू कैन यूज नटमेग, यू कैन जस्ट ऑल्टर द रेसिपी एंड यू कैन ऐड इलायची इन इट. सो यू कैन, व्हाट यू कैन डू इज यू कैन टेक द रेसिपी ऑफ बेक योगर्ट एंड यू कैन ऐड सम लिटिल इलायची इन इट, लाइक अकॉर्डिंगली. कैन यू एक्सप्लेन व्हाट इज बेन मैरी. हाँ, अभी हम आएंगे बेन मैरी पे. अब ये हमारा ट्रे रेडी हो गया, हमने इसमें सिलिकॉन मोल्ड में हमने अपना बेक योगर्ट भी डाल दी. अब आता है पॉइंट, व्हाट इज बेन मैरी. सो व्हाट आई एम गोइंग टू डू, मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करने वाली हूँ विच विल हेल्प आर बेक योगर्ट, जो स्टीम बनाएगा और हमारा जो बेक योगर्ट है वो एक स्टीम में कुक होगा. सो दैट प्रोसेस जहाँ पे आप इनडायरेक्ट कुकिंग करते हो विद द हेल्प ऑफ स्टीम और विद द हेल्प ऑफ एडिंग वाटर इन योर ट्रे इज कॉल्ड बेन मैरी. तो हमारा ये हो गया, अब हम इसमें ऐड करते हैं थोड़ा सा पानी. Do you provide any hands-on classes? See, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया. I am using the same bowl that I have used for fresh cream, right? Chef, do you provide any hands-on classes? Yes, we do provide hands-on classes. हमारी academy है पश्चिम बिहार न्यू दिल्ली में. There are so many interesting courses. We have diplomas and so many short-term certificate courses also. हमारे जितने भी diplomas हैं वो सारा City and Guild से affiliated हैं. So that means कि once you complete your diploma from this association or from City and Guild, you will be a renowned chef and that's it. Shana Jaisingh, greeting from South Africa. Hi Shana, I hope you're enjoying the recipe so far and we are going to put this in oven 170 degree for 7 to 8 minutes, not more than that. Vijay, can you show the oven? So what I'm going to do, the settings here are, we need both the elements and the fan. And we are going to set it for 8 minutes at 170. बता दूं कि ओवन मेरा पहले से ही प्रीहीट हो रखा था, तो कामना गुप्ता इस बेक्ड योगर्ट बापा दही. सॉरी, इस बेक्ड योगर्ट बापा दही. बेक योगर्ट इज समवट बापा दही. सो
इवन आई एम अ बंगाली एंड आई एम अ बिग फैन ऑफ भापा दोई. अभी भापा दोई एंड बेक योगर्ट आर ऑलमोस्ट द सेम रेसिपी. भापा दोई हम लोग बांग्ला में बोलते हैं और हाउस होल्ड में इजीली बनता है, तो द कॉन्सेप्ट रिमेन्स द सेम. जो आपका कॉन्सेप्ट है वो सेम ही है. हम उसको भी स्टीम कर रहे हैं, हम इसको भी स्टीम कर रहे हैं. बेसिकली बेक योगर्ट्स जो हम लोगों ने बनाई हैं अभी तक, दैट इज़ मोस्टली सर्व इन ब्रेकफास्ट. तो इवन भापा दोई इज सर्व्ड फॉर ब्रेकफास्ट और फॉर डेजर्ट्स. तो ये वाला जो हम कर रहे हैं, हमने इसको क्लासिकल भापा दोई से थोड़ा सा चेंज करा है. हमने थोड़ा सा फ्लेवर्स को अल्टर करा है और थोड़ा सा इसके प्लेटिंग को अल्टर करा है. तो जो ऑथेंटिक जो हमारे घर में भापा दोई बनता है विच माई माँ मेक्स, तो दैट इज सर्व्ड विद द बर्तन और द कुल्हड़ इट इज़ मेड इन. तो मेरी माँ बनाती है छोटे छोटे ऐसे मिट्टी के कुल्हड़ों में, तो उसी को बेक करने के बाद, उसको ठंडा करने के बाद उसी को सर्व करते हैं. बट आज हम बेक करेंगे, ठंडा करेंगे, लेकिन डीमोल्ड करके सर्व करेंगे. टेम्परेचर? टेम्परेचर इज 170 डिग्री सेल्सियस फॉर 7 मिनट्स. ज्योति भोरा, कैन वी बेक इन माइक्रोवेव? आई एम नॉट श्योर ऑफ इट, बिकॉज जो बेन मैरी का जो फंडा है ना, दैट इज बेसिकली क्रिएटिंग अ स्टीम. माइक्रोवेव वर्क्स ऑन अ डिफरेंट लेवल. तो आई वुड नॉट सजेस्ट टू गो फॉर माइक्रोवेव्स. रादर अगर आपके पास वैसा ओवन है जिसमें माइक्रोवेव और कन्वेक्शन है, तो आप कन्वेक्शन मोड में जाके 170 डिग्री सेल्सियस पे आप पहले 10 से 15 मिनट प्रीहीट कर लीजिए, और उसके बाद फिर जैसे इस ओवन में बेकिंग हो रही है, द बेकिंग प्रोसेस विल बी द सेम. कि आपको एक पहले बड़ा बर्तन लेना है, उसमें पानी ऐड करना है, और फिर जो भी आपका छोटे छोटे ग्लासेस हैं या आप जिस भी मोल्ड में बनाना चाहते हैं, आप उसमें डाल के देन यू बेक इट. एंड हाउ लॉन्ग टू स्टे इन प्रेशर कुकर? प्रेशर कुकर में आई हैवंट मेड पर्सनली टू बी वेरी ऑनेस्ट, लेकिन स्टीमर से आप बना सकते हो. अगर आप स्टीमर से बना सकते हो तो जस्ट कुक इट फॉर 10 to 12 मिनट्स, नॉट मोर देन दैट. क्योंकि जो बेक योगर्ट है इसको ओवर कुक नहीं करते हैं. एक तो टेक्सचर आपका ख़राब हो जाएगा, दूसरा इट विल बी नॉट द सेम थिंग. इट वॉन्ट बी क्रीमी और इट वॉन्ट बी द स्मूथनेस वॉन्ट बी देयर बेसिकली. सो एंड टेम्परेचर फॉर नॉन फैन ओवन? टेम्परेचर फॉर नॉन फैन ओवन विल रिमेन द सेम 170. अगर आपका छोटा ओवन है तो गो फॉर 160. जय कुमार, गुड, नाइस एंड प्राउड ऑफ योर कॉन्फिडेंस. थैंक यू शेफ भसन, थैंक यू सो मच. एंड आई रियली होप दैट यू आर एंजॉइंग द सेशन विद मी टुडे. एंड प्लीज लेट मी नो हाउ यू फाइंड द रेसिपी. जब आप इसको घर में बनाओगे तो पक्का से फोटो भेजना. एंड जब तक ये हमारा हो रहा है तब तक हम आगे के कॉम्पोनेंट्स बना लेते हैं. जब तक ये हो रहा है तब तक आई जस्ट आस्क माई कलीग हियर. एंड रंजीता, क्या सिलिकॉन मोल्ड जरूरी है? सिलिकॉन मोल्ड जरूरी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है. मैं सिलिकॉन मोल्ड में इसलिए बना रही हूँ ताकि मैं इसको ठंडा करके इसको डीमोल्ड कर सकूँ. लेकिन अगर आप इसको सिलिकॉन मोल्ड में नहीं बनाना चाहते हो, तो आप इसको बहुत सारे तरीकों से सर्व कर सकते हो. आप रेमेकिन बोल्स में बेक कर सकते हो, आप शॉर्ट ग्लासेस में बेक कर सकते हो. कुछ नहीं तो आपके पास ऐसे ये वाले छोटे बोरोसिल के बोल्स होंगे, आप इनमें बेक कर सकते हो. तो सिलिकॉन मोल्ड्स बिल्कुल ज़रूरी नहीं है. बनाना कैन वी यूज और एप्पल? आप बनाना यूज़ कर सकते हो, दैट विल गो गुड. एप्पल ठीक है, लेकिन उसको भी आप फाइन चॉप कर लीजिएगा. और फाइन चॉप करने के बाद जब आप एप्पल के साथ बनाओगे तो कीप चेक, मतलब ध्यान रखना कि एप्पल जो आपके ओवर कुक ना हो जाए. प्लस ये भी ध्यान रखना कि एप्पल में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर ना हो, क्योंकि जब भी आप एप्पल को कुक करते हो विद शुगर एंड विद बटर, तो इनिशियली क्या होता है कि इसमें बहुत सारा मॉइस्चर रिलीज होता है. एंड देन इट गेट्स कुक्ड एंड देन द मॉइस्चर गेट्स इवेपोरेटेड. वो जो एक्सेस मॉइस्चर है वो इवेपोरेट होता है, उसके बाद वो कुक होना शुरू होता है. तो अंडर कुक नहीं करना है, ओवर कुक नहीं करना है. यू हैव टू बी वेरी विजिलेंट फॉर इट. एंड यू कैन गो फॉर पाइन एप्पल्स एज वेल. आप प्लम के साथ बना सकते हो. गो फॉर पीचेस, पीचेस इज अ वेरी गुड ऑप्शन. एंड इसके अलावा फ्रूट प्यूरीज वगैरह यूज़ कर सकते हो. फ्रेश फ्रूट्स कट करके आपने जो बेसिक बैटर बनाया विद फ्रेश क्रीम, कंडेंस मिल्क एंड योगर्ट, आप उसमें चॉप किए हुए फ्रेश फ्रूट्स ऐड कर सकते हो. या फिर बेक करने के बाद जब वो ठंडा हो जाए तो आप ऊपर से फ्रेश फ्रूट के साथ गार्निश कर सकते हो. सो देयर आर सो मेनी वेज दैट यू कैन प्ले विद दिस रेसिपी. मौली शाह मैम, लेट हो गया. हाँ जी, शेयर द रेसिपी. अच्छा, सो फॉर मौली आई विल बी रिपीटिंग द रेसिपी अगेन. हाई मौली,
वी आर डूइंग सिनेमन एंड कैरामलाइज्ड बनाना बेक योगर्ट टुडे एंड व्हाट वी हैव डन सो फार इज वी हैव टेकन 2 टेबलस्पून ऑफ शुगर 1 टीस्पून ऑफ बटर कैरामलाइज्ड इट ऑन लो टू मीडियम लो फ्लेम जस्ट अंटिल गोल्डन ब्राउन कलर. जैसे कि आपका गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा हमने उसमें ऐड किया हुआ है मैश्ड बनाना एक नंबर. और मैश्ड बनाना ऐड करने के बाद हमने उसको कुक करा ताकि थोड़ा सा कलर और अच्छा आ जाए, थोड़ा सा बनाना भी हमारा कुक हो जाए. और उसके बाद हमने बनाई बेक योगर्ट की बैटर, बेक योगर्ट का बैटर मेयोनीज तो बेक योगर्ट का बैटर. और उसके बाद हमने बैटर के लिए क्या किया, फ्रेश क्रीम 100 ग्राम, अमूल का कर्ड 100 ग्राम और कंडेंस मिल्क 100 ग्राम. तो जितने भी आपके ये 3 इंग्रेडिएंट्स हैं, आप जितना भी बड़ा बैच बनाओगे, जितना भी छोटा बैच बनाओगे, आपको जो भी लेना है सब बराबर लेना है. कोई शुगर ऐड नहीं करनी है, कोई एक्स्ट्रा कुछ नहीं ऐड करना है, ये 3 चीज़ें तीनों बराबर. इसको मिक्स करा, विस्क करा, उसके साथ हमने ऐड करा जो हमने बनाना इसको कैरामलाइज किया था, वी हैव एडेड दैट एंड उसको हमने डाला मोल्ड में और उसको हम लोग बेक कर रहे हैं. सो बेकिंग इज लेफ्ट फॉर 2 to 3 मिनट्स मोर. वाइल दैट इज डन आई विल जस्ट कंटिन्यू विद माई प्लेटिंग पार्ट. सो बिफोर मूविंग ऑन विद माई प्लेटिंग आई नीड अ स्मॉल ट्रिक. Yamini, can we use avocado? We can use avocado and avocado will go really good, Yamini. That is a very good idea. And here I need to. Chalo, koi nahi, we'll use the same thing. Comes out. Meanwhile, we'll just move on with our plating part. So. I'm using this plating here and is plating this art. इस प्लेटिंग के साथ हम थोड़े बहुत कंपोनेंट्स और ऐड करने वाले हैं. कौन सा नंबर, पिन कोड, एकेडमी मोबाइल नंबर. सो इस प्लेटिंग में, दिस प्लेट वी आर गोइंग टू यूज टुडे एंड इस प्लेटिंग में हम लोग थोड़े बहुत और कंपोनेंट्स यूज करने वाले हैं. सो वो कंपोनेंट्स क्या है आई विल टेल यू एज वी मूव ऑन. और मीनवाइल मेरा बजर बज गया ओवन का, सो वी विल जस्ट गो एंड चेक व्हाट इज गोइंग ऑन. सो इफ यू कैन सी, जब आप अपने ट्रे को ऐसे हिलाओगे, सो दिस इज वेरी कंसिस्टेंट एंड इट सीम्स थिक. सो विच मीन्स कि ये बेक हो चुका है, प्रॉपर बेक हो चुका है, कोई जरूरत नहीं है. तो जी ये तो हो चुका है हमारा बढ़िया सा बेक. अब इसको करना है ठंडा, लेकिन वी आर यूजिंग द सिलिकॉन मोल्ड. सो इसको करना है हमें, लाइक व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज वी आर गोइंग टू डीमोल्ड इट. तो डीमोल्ड करने के लिए इसको पहले आपको ठंडा करना है, ब्रिंग इट डाउन टू रूम टेम्परेचर. फ्रिज में एकदम से नहीं डालना, इसको थोड़ा सा ठंडा होने दो, उसके बाद हम इसको फ्रिज में डालेंगे. अगर आप इसको नॉर्मली सर्व कर रहे हो विद इन द बर्तन यू हैव मेड इन, विद इन द बोल्स और विद इन द रेमेकिंस और शॉर्ट ग्लासेस जिसमें भी आपने बनाया, अगर आपको उसी में सर्व करना है तब तो आप इसको चिल करके गार्निश करके सर्व कर सकते हो. अगर आपको डीमोल्ड करना है, विच आई एम गोइंग टू डू हियर, तो इसके लिए आपको पहले इसको फ्रीज करना पड़ेगा थोड़ी देर के लिए, ताकि जो एजेस हैं आपके वो थोड़े से हार्डन अप हो जाए, थोड़े से टाइट हो जाए, और उसके बाद हम इसको मोल्ड से उतार लेंगे. तो सिंस हमारे पास उतना टाइम नहीं है कि हम इसको फ्रीज कर सकें और फिर उसके बाद निकालेंगे, तो मैंने एक बैच ऑलरेडी फ्रीज करके डीमोल्ड करके रखा हुआ है, विच आई विल शो यू. कनेक्ट हो गया. सो ये वाला जो बैच था ये मैंने मॉर्निंग में ही आके बेक करके फ्रीज करके डीमोल्ड कर दिया था, ताकि आप लोगों का ज्यादा टाइम ना कंज्यूम हो. एंड प्लेटिंग के लिए सेम रेसिपी दोबारा बताती हूँ, सेम रेसिपी
कोई चेंज नहीं है, सिर्फ जो चेंजेस है दैट इज इन द शेप ऑफ द मूड. ओके, तो इसको हम यूज करेंगे. बट बिफोर वी मूव ऑन, मुझे एक छोटा सा एलिमेंट और बनाना है अपने प्लेटिंग के लिए, विच आई एम यूजिंग ब्रांडी स्नैप. सो ब्रांडी स्नैप के लिए मैंने अगेन वेरी सिंपल फोर इंग्रेडिएंट रेसिपी आई हैव टेकन, विच इज फ्लावर, बटर, शुगर एंड लिक्विड ग्लूकोज. दैट्स इट, ज़्यादा कोई तामझाम नहीं. पहले फ्लावर बटर को सॉरी पहले बटर और शुगर को मिक्स कर लिया और उसके बाद हमने उसमें ऐड करा लिक्विड ग्लूकोज एंड लास्ट में ऐड कर दिया फ्लावर. सिंपल. इसको बनाती हूँ मैं एक छोटा सा फिल्म, मतलब पतला सा फिल्म, मत छोटा, पतला सा फिल्म. सो आई एम स्प्रेडिंग इट आउट. अच्छा, दिस रेसिपी फॉर ब्रांडी स्नैप, दिस इज अ वेरी गुड मेक अहेड रेसिपी. आप इसको बना के ना यू कैन स्टोर इट फॉर अप टू अ वीक. बढ़िया से इसको क्लिंग रैप करके आप अपने रेफ्रिजरेटर में इसको एक हफ्ते तक रख सकते हो. एंड जब भी आपको नॉट जस्ट बेक योगर्ट बट किसी भी डेजर्ट के लिए अगर आपको गार्निश की ज़रूरत है तो आप सिंपली इसको फैला लीजिए जैसे हम लोग यहाँ पे फैला रहे हैं. उसके बाद इसको बेक करेंगे एट 190 फॉर 7 to 8 मिनट्स, जस्ट कि इसके ऊपर कलर आ जाए. और इसको आपको जिस भी शेप में कट करना है या जिस भी शेप में चाहिए उस शेप में फोल्ड करना है, जैसे ही ये गर्म है उस शेप में फोल्ड करके आप इसको ड्राई होने दें या ठंडा होने दें एंड देयर इज योर गार्निश रेडी. सो जब तक हम लोग प्लेटिंग स्टार्ट करते हैं, मीनवाइल वी विल जस्ट कीप इट फॉर बेकिंग. मिर्जिला इज आस्किंग व्हाट आर यू मेकिंग नाउ. आई एम मेकिंग ब्रांडी स्नैप. व्हाट्स योर नेम? मिर्जिला. मृदुला. हाय मृदुला, आई एम मेकिंग ब्रांडी स्नैप व्हिच इज सेम प्रोसेस, दोनों एलिमेंट ऑफ फैन. आई एम सेटिंग इट टू 10 मिनट्स, 190 एंड दैट्स इट. तो जी हमारा ब्रांडी स्नैप रेडी हो रहा है, हमारा बेक योगर्ट रेडी हो चुका है और साथ में एक बढ़िया सा स्मूथ सा सॉस बना लेते हैं. तो अगेन वेरी सिंपल रेसिपी, कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ दो चीज़ें. क्या? कंडेंस मिल्क. आई एम टेकिंग अबाउट 150 ग्राम्स ऑफ कंडेंस मिल्क हियर. और उस 150 ग्राम्स ऑफ कंडेंस मिल्क में मैं ऐड करूँगी एक नंबर ऑफ बनाना. So this recipe. Arpana said, please repeat garnish process. Garnish process is very simple. Four ingredients we want: butter, sugar, liquid glucose, and flour. सबसे पहले जितने भी आपके चारों ingredients हैं, उन चारों को सेम इक्वल क्वांटिटी में लेना है. अगर आप 100 ग्राम बटर ले रहे हो तो 100 ग्राम आपका शुगर, 100 ग्राम आपका लिक्विड ग्लूकोज एंड 100 ग्राम फ्लावर. बटर और शुगर को साथ में क्रीम कर लिया. यू कैन डू इट विद हैंड इफ यू आर डूइंग इट विद रबिंग विद योर पाम, और यू कैन यूज इलेक्ट्रिक बीटर. और अगर आप मशीन में बना रहे हो विच इज़ द स्टैंडिंग मशीन्स ऑफ किचन एंड फॉर से, तो उसमें आप पैडल यूज करो. पैडल डालने के बाद जस्ट कीप इट ऑन हाई स्पीड फॉर अबाउट 10 मिनट्स. आपको बस ये ध्यान रखना है कि जो आपका शुगर है वो अच्छी तरह से बटर के अंदर डिजॉल्व हो जाए. बटर या शुगर का जो ये मिक्सचर होगा वो लाइट हो जाएगा, इट विल बिकम फ्लफियर एंड द कलर विल चेंज टू पेलिश आइवरी कलर. तो वंस यू गेट दैट, जैसे ही आपको लगेगा कि नहीं यार ये फ्लफी हो गया है और इसका कलर बढ़िया सा हो गया है, लाइट सा हो गया, सो दैट इज व्हेन यू ऐड योर लिक्विड ग्लूकोज इन. आप इसमें लिक्विड ग्लूकोज ऐड करोगे और लिक्विड ग्लूकोज को ऐड करने के बाद लास्ट में फ्लावर ऐड कर दोगे. जब तक हम बात कर रहे थे तब तक मैंने इसमें मैश बनाना ऐड कर दिया और इसको इमर्शन ब्लेंडर से एक बढ़िया सा स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे. व्हाई डिड नॉट वी बेक देम टुगेदर? किसको?
वो ब्रांडी स्नैप एंड बिकॉज दोनों का टेम्परेचर अलग था. इट इज अ वेरी गुड क्वेश्चन. हु हैज आस्क्ड? कामना गुप्ता. कामना, दैट्स अ वेरी नाइस क्वेश्चन. एंड हमने साथ में क्यों नहीं बेक किया? हमने इसलिए बेक नहीं किया क्योंकि हमारी जो ब्रांडी स्नैप है वो गई है अबाउट 190 पे, और जो हमारा बेक योगर्ट था उसका बेकिंग टेम्परेचर इज 160 to 170. तो जस्ट बिकॉज टेम्परेचर अलग अलग है तो इसलिए हमने उसको अलग अलग बेक किया. एनी सब्स्टिट्यूट फॉर लिक्विड ग्लूकोज? अगर आप लिक्विड ग्लूकोज नहीं यूज करना चाहते हो तो गो फॉर लाइट कॉर्न सिरप, दैट विल ऑल्सो डू द सेम. एंड इसको बस मैं स्नेहाल, वेरी लेंथी रेसिपी. रेसिपी इज वेरी स्मॉल. द रेसिपी इज वेरी स्मॉल बट नाउ आई एम वर्किंग ऑन इसके छोटे छोटे कॉम्पोनेंट्स और सॉसेस पे काम कर रही हूँ. बाकी रेसिपी हमारी बेक होके बाहर आ गई है एंड इट वॉज अ वेरी सिंपल रेसिपी. एंड जैसे ही हमारा ब्रांडी स्नैप बेक होके बाहर आ जाएगा उसके बाद हम प्लेटिंग कर देते हैं. That's it. ये भी बहुत सिंपल. So हमारे पास हमारे components ready हैं and we will start with the plating. तो plating के लिए सबसे पहले तो I'm using a black platter here, लेकिन आपका जो भी बन करे आप वो platter use कर सकते हैं. सिंस हमारा जो बेक योगर्ट है दैट इज वेरी क्रीमी ऑफ अ टेक्सचर, तो इसलिए उसको थोड़ा सा टेक्सचर और थोड़ा सा क्रंच ऐड करने के लिए मैं रख रही हूँ कुकी क्रैकर. कुकी क्रैकर को कैसे बनाया? सिंपल. टेक अबाउट 100 ग्राम्स ऑफ एनी कुकी ऑफ योर चॉइस, एनी बिस्किट ऑफ योर चॉइस, और उस बिस्किट को मैंने ग्राइंडर में ब्लेंड करा विद सम बटर. सो इफ आई एम यूजिंग 100 ग्राम्स ऑफ कुकीज सो आई हैव यूज अबाउट 20 ग्राम्स ऑफ बटर एंड जैसे ही वो साथ में ब्लेंड हो गया उसके बाद मैंने उसको एक रिंग में डाल के अच्छे से प्रेसिंग किया और बेक कर लिया. सो दैट इज आवर बेक योगर्ट डीमोल्डेड. आवर सॉस इज रेडी. इसके साथ मैंने एक छोटा सा एलिमेंट और बनाया है विच इज हंकर्ड वेलुते. हंकर्ड वैल्यू थे जैसे कि नाम सजेस्ट, इट्स सिंपल. हंकर्ड ऑलिव ऑयल, लिटिल ऑफ फ्रेश क्रीम एंड आइसिंग शुगर. इन चारों चीज़ों को अच्छे से ब्लेंड कर लिया है, अच्छे से विस्क कर लिया है एंड योर सॉस और योर एज अ कॉम्पोनेंट इज रेडी. सो मैं कॉर्नर्स में एक स्मॉल पाइपिंग सा करना चाह रही हूँ सो दैट इट विल क्रिएट Can you please repeat the name? The piping जो मैंने अभी use की है that is hunkered velouté, जिसमें मैंने use किया है hunkered. This is again a make ahead recipe, आप इसको पहले से बना के store कर सकते हो. और इसमें हमने use किया है hunkered, जिसमें डाला मैंने थोड़ा सा olive oil, icing sugar and small amount of fresh cream, और इन सबको साथ में blend कर लिया है and that's it. तो जितनी भी recipes हमने यहाँ पे आज बनाई हैं उनमें ज़्यादा कोई तामझाम नहीं है, कोई ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं है या कोई ऐसी मुश्किल टेक्निक्स नहीं है जो आप घर पे नहीं बना सकते. ये सारे रेसिपीज यू कैन गो होम एंड यू कैन मेक इट इन योर ओन किचन. वेरी न्यू टेक्निक फॉर गार्निश.
गुड इन्फॉर्मेशन. थैंक यू थैंक यू. आई वुड लाइक टू नो द नेम ऑफ दिस वर्षा पर्सन कॉम्प्लीमेंटिंग. थैंक यू वर्षा. आई होप दैट यू एंजॉय द रेसिपी ओवरऑल एंड यू मेक इट एंड देन यू शेयर योर इमेजेस ऑफ अ रेसिपी विद अस. तो मैंने जो बनाना सॉस बनाई थी आपके सामने थोड़ी देर पहले, कंडेंस मिल्क एंड मैश बनाना, बस उसको एक पाइपिंग बैग में भर लिए एंड आई विल कट ऑफ द टिप. बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा सिर्फ सेंटर में ताकि कलर और टेक्सचर आ सके. बस जी. और जो हमारे पास ब्लैंक स्पेस है उसमें मैं थोड़ा सा पाइपिंग अपने सॉस की ऐड करूँगी. I'm going to use a small spoon. To mush it in. सेम सॉस जो हमने ऊपर डाली थी बस उसी की एक और पाइपिंग एंड हमारा जो कट वलूते था हंग कट वलूते उसकी एक ड्रॉप यहाँ एंड आई जस्ट ऐड मे बी वन मोर हियर एंड दिस साउंड गुड सो आई जस्ट ऐड हियर. अब इसमें दो चीज़ों का हम वेट कर रहे हैं. फर्स्ट इज़ अ ब्रांडी स्नैप टू कम आउट ऑफ द ओवन. जैसे ही हमारा ब्रांडी स्नैप ओवन से बाहर आता है सो इट इज़ रेडी टू सर्व. और ये जो मैं चीज़ यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ दिस इज़ क्रिस्प बनानास, क्रिस्पी बनानास और बनाना क्रिस्प. अब शेफ ने बताया नहीं कैसे बनाना है बनाना क्रिस्प को, तो दिस इज़ वेरी सिंपल रेसिपी. बनानास को लिया, स्लाइस करा, जस्ट डिप इट इन शुगर सिरप. शुगर सिरप मतलब चाशनी, एक कप पानी में दो चम्मच चीनी की चाशनी और उसके अंदर बनानास को डिप करा और 200 डिग्री सेल्सियस पे बेक कर लिया. जैसे ही कलर आना शुरू होगा उसके ऊपर थोड़ा सा और ड्राई क्रिस्टल शुगर डाल दिया एंड इट इज़ बेक. सिंपल एज दैट. अलका इज आस्किंग विप क्रीम बनाने के लिए अमूल क्रीम का यूज़ किया लेकिन क्रीम नहीं बनी. विप क्रीम बनाने के लिए आपने अमूल क्रीम का यूज़ किया लेकिन क्रीम नहीं बनी. आप जब भी अमूल क्रीम से विप क्रीम बनाओगे तो आपको सिर्फ दो चीज़ों का ध्यान रखना है. पहली चीज़ कि आप इसको ओवर बीट ना करो, क्योंकि जब भी आप क्रीम को ओवर बीट करते हो तो वो सेपरेट हो जाता है, उसका बटर अलग हो जाता है. सो ये कॉमन मिस्टेक्स है जो हम लोग किचन में बहुत बार करते हैं एंड सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि ओवर बीट नहीं करना. तो पता कैसे चलेगा कि कितना बीट हुआ है? जैसे ही आपका सॉफ्ट पीक बनने लगे, जैसे ही आप जिस भी मशीन से आप विस्क कर रहे हो, जैसे आप उसका विस्कर उठाओगे और उसमें छोटे छोटे पहाड़ से बनने लगे, विच आई कॉल लाइक छोटे छोटे पहाड़, तो दैट इज़ कॉल्ड सॉफ्ट पीक. जैसे ही आपका सॉफ्ट पीक बनने लगे दैट मीन्स कि इट इज़ डन. एंड आप चाहो तो थोड़ा सा आइसिंग शुगर भी ऐड कर सकते हो फॉर स्टेबिलिटी. अगर आपको थोड़ा सा डाउट है कि हो पाएगा नहीं हो पाएगा तो यू कैन ऐड अबाउट अ स्पून ऑफ आइसिंग शुगर इन इट विस्क करने के दौरान. एंड जी इतना तो हमारा प्लेट रेडी हो गया. हम अभी भी वेट कर रहे हैं हमारे ब्रांडी स्नैप के बाहर आने का एंड एज सून एज अ ब्रांडी स्नैप कम्स आउट उसको अपन कट करेंगे और गार्निश करके योर डिश इज रेडी टू सर्व. सो मीनवाइल अगर आप लोगों को कोई कंफ्यूजन है, कोई क्वेश्चन है रिगार्डिंग दी रेसिपी, जब तक हम वेट कर रहे हैं ब्रांडी स्नैप के बाहर आने का तब तक जो भी आपके क्वेश्चन हैं या जो भी आपके डाउट्स रह गए हों, जो आपको समझ में क्लियर नहीं हो पाया हो, तो प्लीज़ राइट इन द कॉमेंट सेक्शन एंड आई विल डेफिनेटली आंसर दैम एंड आई ट्राई टू क्लेरिफाई द डाउट्स एज मच एज पॉसिबल वाइल वी आर वेटिंग फॉर ब्रांडी स्नैप टू कम आउट ऑफ द ओवन. सुनीत रॉय, माउथ वाटरिंग रेसिपी एंड वर्षा. हु इज आस्किंग? सुनीत रॉय.
हाय दादा, थैंक यू फॉर जॉइनिंग इन. एंड रेसिपी आई एम मेकिंग इज वेरी सिंपल. वी आर मेकिंग सिनेमन एंड कैरमलाइज्ड बनाना बेक योगर्ट. तो अभी तक क्या करें, वी आर स्टार्टेड विद कैरमलाइजिंग 2 टेबल स्पून ऑफ शुगर विद 1 टीस्पून ऑफ बटर ऑन लो टू लो मीडियम फ्लेम. एंड जैसे ही उसमें लाइट गोल्डन कलर आया तो वी हैव एडेड अ मैश्ड इन बनानास. बनानास को बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है, नो नीड टू मैश इट और प्यूरी इट. जस्ट लीव सम चंक्स देयर बिकॉज इट लाइक आई लाइक इट टू बी चंकी एंड टू बी रस्टिक लिटिल बिट. डालने के बाद आपको उसको कुक करना है ताकि वो थोड़ा सा जस्ट अंटिल कि वो थोड़ा सा थिक हो जाए एंड द कलर विल डार्कन अप अ लिटिल बिट. जैसे ही आपका बनाना कुक हो गया, रिमूव फ्रॉम फ्लेम, एड अबाउट 1/4 टीस्पून ऑफ सिनेमन इन इट एंड जस्ट लीव इट फॉर कपल ऑफ मिनट्स टू कूल डाउन फॉर अ वाइल. मीन वाइल इट इज़ गेटिंग कूल डाउन, साथ में हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोगों ने किया बेक योगर्ट का बैटर. हाउ वी हैव डन इट, वी हैव यूज 100 ग्राम्स ऑफ फ्रेश क्रीम, 100 ग्राम्स ऑफ कर्ड एंड 100 ग्राम्स ऑफ कंडेंस मिल्क. इन तीनों इन्ग्रीडियंट्स को साथ में विस्क किया और विस्क करने के बाद देयर इज अ बीक ओके परफेक्ट सो जब तक मैं इसको कट कर रही हूँ, शेप कर रही हूँ, तब तक मैं आपको आगे की रेसिपी बता देती हूँ. तो वी हैव मेड द बैटर. बैटर बनाने के बाद उसको बेक करा इन बेन मैरी विच वी हैव मेड बाय प्लेसिंग. सो दिस इज़ वेरी हॉट. ये डोंट बी दिस डेयर डेवल लाइक मी विच आई एम हैंडलिंग विदाउट एनी ग्लव्स और एनीथिंग. सो हैंडल इट विद केयर. दिस इज वेरी हॉट राइट नाउ. हाँ जी, बैक टू द रेसिपी. रेसिपी बेक योगर्ट को हमने बेक करा और बेक करने के बाद उसको ठंडा करना है. यू कैन सर्व इट एज इट इज इन वॉट एवर मोल्ड और वॉट एवर बोल यू आर यूजिंग. यू कैन यूज रेमेकिन, यू कैन यूज बोरोसिल बोल्स, यू कैन ऑल्सो यूज दीज ग्लास शॉर्ट ग्लासेस फॉर द सेम. बट वंस यू हैव डन इट, उसको ठंडा करना है. कूल इट नाइसली, चिल इट इन फैक्ट इन रेफ्रिजरेटर फॉर अबाउट 2 to 3 hours. एंड सो आ गार्निश इज रेडी, बट वी नीड टू कूल इट डाउन फॉर अबाउट 1 to 2 minutes ताकि ये थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए और ये सेटल हो जाए. एंड टू स्पीड अप द प्रोसेस, इसको जल्दी करने के लिए व्हाट आई एम गोइंग टू डू हियर इज आई एम गोइंग टू यूज दिस प्लेट. कैरमलाइज बनाना में रॉ बनाना या फिर रिब बनाना यूज़ किया है? कैरमलाइज बनाने में हमने राइप बनाना यूज़ किया है. एंड दिस विल टेक अबाउट, सी दिस इज ऑलरेडी क्रिस्पी इनफ, बट ना ये अभी भी थोड़ा सा गर्म है तो मैं इसको 2 से 3 मिनट और दूंगी ताकि ये थोड़ा सा ठंडा और हो जाए. एंड वी विल प्लेस इट ऑन अ डेजर्ट एंड अ डेजर्ट इज रेडी टू सर्व. सो एक बारी मैं आपको डेजर्ट के कॉम्पोनेंट्स दोबारा रिपीट करा देती हूँ. वी हैव मेड कुकी क्रैकर विच इज़ एनी कुकीज ऑफ योर चॉइस. मैंने यहाँ पे मैरी बिस्किट यूज़ किया है एंड ब्लेंडेड विद बटर. सो द प्रपोर्शन और रेशियो विच आई हैव यूज इज 100 ग्राम ऑफ कुकीज दैट गोज विद 20 ग्राम्स ऑफ बटर. जस्ट दैट, उसके बाद उसको ब्लेंड करके आई हैव सेट इट इन अ रिंग, स्क्वेयर रिंग, एंड आई हैव प्रेस्ड इट नाइसली. उसको बढ़िया से सेट करा एंड बेक्ड इट फॉर 10 मिनट्स इन 180 डिग्री सेल्सियस और जस्ट अंटिल कि ये गोल्डन कलर आ जाए. उसके ऊपर जो हमने बेक योगर्ट बनाया था विथ सिनेमन एंड बनाना, वी हैव प्लेस्ड दैट बढ़िया से ठंडा करके सेट करके इन फ्रीजर. वी हैव डिमोल्डेड इट, देन वी हैव प्लेस्ड दैट ऑन द टॉप. उसके ऊपर द पाइपिंग यू आर सीइंग इज़ फॉर हंग कट वलूते विच आई हैव
मेड बिफोर, दिस इज़ अ मेक अहेड रेसिपी जिसको बनाए हंकर्ड, विच इज़ बीन इमल्सीफाइड विद ऑलिव ऑयल एंड लिटिल अमाउंट ऑफ फ्रेश क्रीम, आई से अ स्पून ऑफ दैट एंड अ स्पून ऑफ आइसिंग शुगर टुगेदर. सो दिस विल गिव यू अ पाइपिंग कंसिस्टेंसी. द सेम पाइपिंग वी हैव डन हियर इज ऑफ वलूते, हंकर्ड वलूते. द सॉस यू सी ऑन द प्लेट्स एंड ऑन द टॉप इज बनाना सॉस, विच इज बनाना वन नंबर, विच हैज़ बीन ब्लेंडेड विथ कंडेंस्ड मिल्क, जस्ट दैट, नथिंग मोर. सी दिस इज क्वाइट क्रिस्पी, दिस इज वेरी क्रिस्पी राइट नाउ. एंड मीनवाइल आपको मैं ये भी बता देती हूँ कि ये लास्ट में क्रिस्पी बनाना कैसे बनाए. स्लाइस किया बनाना को, शुगर सिरप में, शुगर सिरप में डिप किया एंड बेक्ड इट फॉर 10-12 मिनट्स इन 200 डिग्री सेल्सियस. जैसे ही इसका सिरप का शुगर कैरमलाइज होने लगा, आई टुक इट आउट, बाहर निकाला, थोड़ा सा और शुगर स्प्रिंकल करा फॉर दैट इफेक्ट, फॉर दैट क्रंच, एंड 5 मोर मिनट्स एंड वोला. सो दिस इज ऑल सॉलिड क्रिस्पी, आई होप यू कैन सी इट. सो आई एम गोइंग टू प्लेस इट लाइक दिस ऑन द टॉप सो दैट ये थोड़ा सा हाइट और एलिवेशन देगा मेरे डेजर्ट को. एंड आई विल ऐड जस्ट वन मोर स्लाइस ऑफ कैरमलाइज्ड बनाना एंड दिस इज योर फाइनल प्रोडक्ट. सो दिस इज योर फाइनल बेक्ड कैरमलाइज्ड एंड सिनेमन बनाना, एक सिनेमन एंड कैरमलाइज्ड बेक्ड योगर्ट बनाना. ओके सो आई विल ट्राई इट अगेन. सो दिस इज सिनेमन एंड कैरमलाइज्ड बनाना बेक योगर्ट विद कुकी क्रैकर, ब्रांडी स्नैप एंड हंकर्ड वेलुते. सो दैट वॉज इट, दैट वॉज द सेशन टुडे एंड आई होप यू हैव ऑल एन्जॉयड. आई होप वी हैड अ गुड टाइम टुगेदर, वी हैड लॉट ऑफ फन, एटलीस्ट आई हैड लॉट ऑफ फन एंड आई होप वील डू सम मोर सेशंस टुगेदर. एंड प्लीज डो नॉट फॉरगेट टू चेक आउट द वेबसाइट फॉर कुक एंड बेक अकेडमी एंड कनेक्ट विद अस थ्रू अमूल्स पेजेस एंड थ्रू आर पेजेस ऑन फेसबुक. गो फॉर कुक एंड बेक अकेडमी ऑन फेसबुक एंड इंस्टाग्राम. Go for YouTube videos which we have on YouTube for the name of Cook and Bake Academy, and you'll find such recipes, even more interesting and simple recipes there. And let's hope to see you again very soon. Thank you so much. Thank you for being there.